टीटीएस एंड टीवी इन्फो में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में एक कार टाइप है। इसमें मॉसफेट का ऑडियो किट लगा हुआ है, जो जिसमें मॉसफेट लगे हुए हैं। इसकी साउंड आप सुन रहे हो, इसके अंदर प्रॉब्लम है और साथ में एक साइड में आवाज़ नहीं आ रही है। तो पहली बार हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन पे क्लिक जरूर करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। एक बार सेट को चेक कर लेते हैं। इसमें देखो आपके सामने है, एक सेट का ये वायर टूटा हुआ है, इसको रिसोल्ट करेंगे। बाद में फिर चेक करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। साथ में इस किट की 5200 और 1900 नंबर के जो मॉसफेट लगते हैं, तो ये दोनों मॉसफेट से ये किट लगा हुआ है। लेफ़्ट और राइट में ये दो मॉसफेट लगे हुए हैं। तो इसकी आउटपुट है ना, काफ़ी प्रभावी है, बहुत अच्छी क्वालिटी का है। साथ में इसमें 12 वोल्ट के लिए कन्वर्टर लगाया हुआ है, 12 से 30 वोल्ट का कन्वर्टर अलग से लगाया हुआ है। आपको पता है ये ऑडियो किट 30 वोल्ट के आसपास ये ऑपरेट होता है, इसके कम वोल्टेज में ये ऑपरेट नहीं होता है। तो इसके लिए जो मेन सप्लाई चाहिए वो 30 वोल्ट के आसपास चाहिए। आपको ट्रांसफ़र भी लगाओगे तो 30 का ट्रांसफ़र लगता है 5 एम्पीयर का। तो इसमें आउटपुट के लिए ये अलग से ये कन्वर्टर लगाया हुआ है और साथ में 5 वोल्ट की सप्लाई भी इसी में ही है। ये ऑडियो बोर्ड बहुत अच्छा है। एक बार मैं फिटिंग कर लेता हूँ, फिर आपको चेक करके इसको दिखाऊंगा। मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा है और इसकी आउटपुट की जानकारी भी ले लेते हैं। तो अपने इसकी वायरिंग में दिखा देता हूँ क्या इसके वायरिंग का कितना क्या है। ये वायरिंग, ये 2 ऑडियो आउटपुट है। ये स्पीकर की ये दोनों वायर है। साथ में रेड वायर है, वो 12 वोल्ट डीसी देना है और 12 वोल्ट ये बॉडी को लगा सकते हो। ये माइनस पॉट जो नेगेटिव सप्लाई होती है वहाँ लगाना है। ये प्लस और माइनस की दोनों सप्लाई है। ये एक एंटीना का वायर है, जहाँ एफएम होता है वो एफएम का है। इसके अंदर कभी भी वायरिंग करनी हो तो वायरिंग का पक्का ध्यान रखें, इसके अंदर उल्टा नहीं लगाए। अगर उल्टे लगाओगे तो आपका मॉसफेट आउट हो जाएगा, तो ये प्रॉब्लम होगी। साथ में इसकी पावर सप्लाई एक अलग से लगी हुई है, पूरा सेक्शन जो कन्वर्टर है वो आपका बाई मिस्टेक हो जाएगा। साथ में ये 2 वायर हैं और लेफ्ट और राइट स्पीकर के वायर है। दूसरी का इसके अंदर कुछ है नहीं ज़्यादा, इसकी ठीक ठाक साउंड है। इसमें जितनी आपको साउंड चाहिए वो साउंड आपको मिल जाएगी। और मार्केट में बहुत लंबे टाइम से है, अभी ज़्यादा ये ऑडियो बोर्ड यूज हो रहे हैं। अब ट्रैक्टरों के ये ऊपर बहुत ज़्यादा ये टैपें देखने को मिल रही है। आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि बेल आइकॉन पे भी क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। पुनः धन्यवाद।